क्या आप जानते हैं, अगर पृथ्वी अचानक घूमना बंद कर दे तो हम सब लगभग 1,170 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पूर्व दिशा में फेंके जा सकते हैं। क्योंकि अभी हम पृथ्वी के साथ उसी गति से घूम रहे हैं, पृथ्वी तो रुक जाएगी लेकिन हमारी गति बनी रहेगी। सौभाग्य से ऐसा होने की संभावना लगभग 0 है। यही कारण है कि पृथ्वी का लगातार घूमते रहना हमारे लिए बेहद जरूरी है।